बस दे। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सलमान फ़िरोज़। आज की इस वीडियो में हम आपको एहसानुल्लाह साहब से मिलवाने वाले हैं। इनकी एज है 21 साल और इनको पूरी लेफ़्ट साइड में स्टिफनेस है, नमनेस है और बर्निंग सेंसेशन, पेन है होल लेफ़्ट साइड पे, सर से लेके पाँव तक पूरी इनकी लेफ़्ट साइड में ये इशू आ रहा है। तो इन्होंने फ़ुटबॉल खेलते हुए इन्हें इस तरह की काफ़ी टाइम मल्टीपल इंजरीज़ हुई हैं। फ़ुटबॉल में कई दफ़ा गिरे हैं, ट्रॉमा हुए हैं, जिसकी वजह से इन्हें मसला आता है और ये वेट भी काफ़ी शिफ्ट करते हैं। 4 से 5 साल पुराना मसला है। तो एक दफ़ा हम एहसान साहब से पूछते हैं इनकी पेन कैसी है, फिर इन्हें ज़रा ट्रीट करते हैं। जी एहसान साहब, मुझे ये बताएं कि कितनी देर हो गई है इस पेन को? इस पेन का तकरीबन 5-6 साल तो होगा सर। ठीक है, ये किस तरह हुई थी, क्या किया था आपने? अभी मैं पेन फुटबॉल में गिरा था, वज़न भी उठाया था। अभी मुझे समझ नहीं आ रहा है कि किसकी वजह से होता है ना। और ये पूरी लेफ्ट साइड पे ही आपको पूरे पेन है? लेफ्ट साइड, इस आंख से लेकर इस तरह पूरे पाँव नीचे तक जा रहे हैं। ठीक है, अच्छा मुझे बताएं, ये आपने हमसे एक सेशन पहले लिया, अब ये दूसरा सेशन है आज जी हमारा। जी। तो जब पहले वाला सेशन आपने लिया तो करवाने के बाद अभी तक कुछ बेहतरी आई है कि भी वैसे के वैसे हैं? बिल्कुल सर, काफ़ी बेहतरी है। अच्छा, बेहतरी इसमें आई है लेकिन अभी भी मसला है थोड़ा मसला सा। मसला है, अभी ठीक है, ख़त्म नहीं हुआ है लेकिन बेहतरी आई है। बेहतरी आई है, ठीक है। और जी। हमने आपको कोई दवाई नहीं दी, कोई टीका नहीं लगाया, कोई कुछ नहीं कोई किया? दवाई नहीं सीवियर दी। ट्रीटमेंट की और वर्जिशें बताई हैं? कि सिर्फ ये ट्रीटमेंट की और वर्जिशें बताई हैं? जी जी जी। अच्छा, अब प्रैक्टिस। वर्जिशें घर में आप कर रहे हैं? हाँ, वर्जिश ही कर रहा हूँ। ठीक है, चलें। आप ज़रा उल्टा लेटेंगे, आपको ज़रा चेक करें। बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल नरम, बिल्कुल ढीला, वजूद सस्ते। सांस बाहर, फिर से, कंधे ढीले। पेशावर में मौसम कैसा है? अभी थोड़ा बहुत बस। सीधा लेटेंगे, दांत आपस में जोड़ लीजिएगा, पेट ढीला। इसका खिंचाव कहाँ तक आया जी? केपी के तक नहीं गया? ढीला, बिल्कुल नरम, बिल्कुल ढीला, वजूद सस्ते, बिल्कुल नरम, बिल्कुल। हाथ सर के पीछे रखेंगे, और अपने फोल्ड, ये भी आपस में जोड़ेंगे ताकत से। ठीक है। फुटबॉल वगैरह आप खेलते हैं कि छोड़ दी? अभी छोड़ रहे हैं। शादी के बाद खेलेंगे। मेरी तरफ करवट, बिल्कुल ढीला, उस तरफ करवट। अब बैठेंगे आराम से, उनको एडजस्ट करना, बिल्कुल नरम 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 नरम, वजूद फंस दे, ये बिल्कुल रिलैक्स। बाजू दिखाइएगा, बिल्कुल ढीला ढीला ढीला।